अस्सलामु अलैकुम। मैं जब जमाई लेता हूँ तो अपना हाथ अपने मुंह पर रख लेता हूँ, क्योंकि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, जब किसी आदमी को जमाई आए तो अपना हाथ मुंह पर रख ले, वरना शैतान मुंह में दाखिल हो जाता है।